ये जो गाड़ी है शेवरलेट एवेलांच 2013 मॉडल है। गाड़ी में मसला यही है कि गाड़ी क्रैंक कर रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है। तो हमने इसको स्कैनर पे स्कैन किया गाड़ी को, तो कंप्यूटर में बता रहा है कि P0606 कंट्रोल मॉड्यूल, फ्यूल पम्प कंट्रोल मॉड्यूल बता रहा है। इसका जो पीछे का टैंक के साथ इसका फ्यूल पम्प का कंट्रोल मॉड्यूल आता है वो बता रहा है। तो इसको हम स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे और देखते हैं कि इसका वायरिंग में मसला है या इसका ECU में प्रॉब्लम है। तो ये इसका फ्यूज बॉक्स है, ये देख सकते हैं, ये फ्यूल पम्प का कटआउट है। तो इसमें दो जो है प्लस आ रहे हैं, एक है सीधा बैटरी से और दूसरा जो है इग्निशन स्विच से इसका पल्स आता है, प्लस आता है। और इसमें एक डायरेक्ट ग्राउंड है, हर टाइम इसमें ग्राउंड होता है। और ये जो है एक सेल्फ के साथ इसमें ग्राउंड आएगा, पल्स आएगा। तो इसका जो कटआउट है और इसका जो इधर कनेक्शन है सब सही है, बराबर है। फ्यूज 20 का ओके है। तो हम चलते नीचे, जो फ्यूल पम्प का जो कंट्रोल मॉड्यूल है आप लोगों के साथ कंट्रोल मॉड्यूल का जो लोकेशन है वो भी शेयर करेंगे और वायरिंग डायग्राम भी शेयर करेंगे। तो ये देखिए, ये इसका कंप्यूटर का लोकेशन है, ये देख सकते हैं। तो ये इसका ग्रिप ये ऑलरेडी हमने निकाला है, ये बिल्कुल टैंकी के करीब इसका जो फ्यूल पम्प का कंट्रोल मॉड्यूल है ये इसकी लोकेशन है। और इसका जो वायरिंग डायग्राम है ये देखिए। तो ये देखिए, इसमें ये और ये दोनों जो है इसमें ऑल टाइम जो है इसमें प्लस होता है और दूसरे में ग्राउंड होता है। और ये जो दो वायर है ये डायरेक्ट सीधा फ्यूल पम्प की तरफ जा रहा है, सीधा फ्यूल पम्प से आई हुई है। ये दोनों आपस में डायरेक्ट करो चारों वायर तो फ्यूल पम्प चलने लगेगी। और इसका ये जो 13 नंबर पिन है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ये जो 13 नंबर पिन है इसमें जैसा स्विच ऑन करेगा इसमें ग्राउंड आएगा। जैसा सेल्फ मारेगा, सेल्फ क्रैंक कर रही है गाड़ी तो इसमें पल्स आएगी। और फ्यूज बॉक्स में जो कटआउट है रिले वो ऑन होके तो सीधा वो प्लस निकाल के इस ECU को देते ही इस ECU ये वापस आउटपुट निकलते ही इस दो पिन में जो फ्यूज पम्प में। तो इसका मसला यही है, इसको हम खोलेंगे और चेक करेंगे कि इसमें क्या मसला है। ऑलरेडी खोला है। तो ये देखिए, ये आप लोगों के ये इसका कंप्यूटर है, कंट्रोल मॉड्यूल है फ्यूल पम्प का, ये हमने खोला। तो इसमें बहुत सारे पानी थी, ये देखिए पूरा जला हुआ है पानी की वजह से। ये देखिए, तो इसको हम चेंज करेंगे और दूसरा लगाएंगे और चेक करेंगे कि गाड़ी का जो मसला है वो हल होता है कि नहीं। ये देख सकते हो, ये यूज़ से हम उठाया और इसको हम चेक करेंगे, लगाएंगे। और ये इसका पुराना वाला है, तो हम इसको लगाएंगे और चेक करेंगे कि गाड़ी स्टार्ट हो रही है कि नहीं। तो ये देख सकते हो, इसको हम लगा दिया, फिक्स किया। अभी गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे कि गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं। तो हम आए स्विच की तरफ, अभी गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे कि गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं होती है। तो देखते हैं, गाड़ी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गई, एकदम बराबर से हो गई। तो बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों के साथ शेयर किया।